नमस्कार सस्रीकाल आदाब मैं डॉक्टर नरिंदर लुधियाना से सबसे पहले शुरुआत करूँगा जो शायर हमारे बीच में आज नहीं है रहातिंदोरी साहब उनसे ये दिन ढ़ल रहा है ये शाम ढ़ल रही है ये दिन ढ़ल रहा है ये शाम ढ़ल रही है धीरे धीरे महफिरे गजल की नब्स थम गई है धीरे धीरे महफिले शायरी की नब्स थम गई है वो शायर दिल की रगों का था वो शायर दिल की रगों का था वो शायर हर किसी की हसरतों का था कर गया आखरी सलाम हम को जो कभी शान महफिल ए गजल का था और अगला कुछ सुनाना चाहूंगा पंजाबी में इस सब हंजू मिठे ने क्योंके तेरी याद नहीं तन देते ते ने इस सब हंजू मिठे ने की हुआ जे कोड ना तू की हुआ जे कोड ना तू तु कई एहसास ना दे ते ने कई सुक्के ते कई गिल्ले ने परे हंजू हजे वी मिठे ने उमर लंग जानी मेरी तेरे एहसास नाड क्योंके तेरे नाड बिताए उमर लंग जानी मेरी तेरे एहसास नाड शुक्र है रबदा के उन्हें तेरे नाड बिताए कई पलता दिते ने ताहीं ताहीं हंजु मिठे ने क्योंके तेरी याद ने हिता दिते ने इस अब हंजु मिठे ने अर्ज है चलते रहेंगे तो मोड जिन्दगी में लाखों आएंगे कभी खुशी लाएंगे तो कभी गम लाएंगे सांस थमने तक रास्ते चलते जाएंगे शक्स कई जिन्दगी में आते जाएंगे और चले भी जाएंगे सब मेरी तरह रंग दिखाते जाएंगे कई रुलाके जाएंगे तो कई खुशियां लाएंगे चलते रहेंगे तो मोड जिन्दगी में लाख हो आएंगे कभी खुशी लाएंगे तो कभी गम लाएंगे हम तो बस हिम्मत रखके चलते जाएंगे कभी फिसलेंगे तो कभी जंबल भी जाएंगे मगर चलते जाएंगे और मन्जिल एक ही पे सब जाएंगे कई नाम कर जाएंगे तो कई सोच में भी गायब हो जाएंगे चलते रहेंगे तो मोड जिन्दगी में लाख हो आएंगे कभी खुशी लाएंगे तो कभी गम लाएंगे अब किसी के इंतजार में कुछ लिखा है वो सुनाना चाहेंगे हम थोड़ा इंतजार कर लेंगे तेरे आने की खबर रख लेंगे बैठ जाना तू मेरे पास आकर तेरी तश्रीफ के लिए थोड़ी जगा रख लेंगे मेरी कबर पे चड़ाये हुए तेरे फूल रख लेंगे अभी हम थोड़ा सब्र रख लेंगे किसी ने बोला था कभी कि आप लिखते हो अच्छा लिखते हो तो हमारी तारीफ में भी कुछ लिखो तो उनकी तारीफ में कुछ लिखा था वो है सब तारीफ छोटी है जो तेरे हुस्न के लिए होती है सब तारीफ छोटी है जो तेरे हुस्न के लिए होती है वो तारीफ वो हुस्न क्या जिसकी तारीफ हो सकी वो हुसन क्या जिसकी तारीफ हो सके तेरे हुसन से तो महबब उस खुदा को भी होती है हम तो फिर ठहरे नाचीज तेरी दीद की इंतजार तो रोज सुबा उस सूरज को भी होती है कह देए क्या तेरी तारीफ में कह दें क्या तेरी तारीफ में, तेरे हुसन से तो महबबत, तेरे हुसन से हमें महबबत जो होती है छुपी हुई जिन्दगी, जीने की बात करते हैं, सीखा जो तेरे साथ था, उम्मी तो थी साथ जीने की, मगर अलग होने में मिरी खता का ही तो हाथ था आज भी रो लिये हैं हम हमेशा की तरह तेरी आवाज सुनने का बड़ा ख्वाब था खो गई वो आवाज, खो गया वो चहरा, जिसके साथ मरने का भी ख्वाब था जीने की बात करते हैं, सीखा जो तेरे साथ था काश लोटाएं वो खुशी के पल, काश लोटाएं वो खुशी के पल, जो कभी सोचा तेरे साथ था जीने की बात करते हैं, सीखा जो तेरे साथ था गौर फरमाईएगा, ये कुछ थोड़ी बड़ी उमर वाले लोगों के लिए है शायर है हम, इसे शरारत मत समझ लेना, कुछ लिखा है जो, इसे कभी सच समझ लेना, हमारी नहीं ये कहानी, इसे कभी अपनी बीती हुई जवानी समझ लेना एक आखरी सुनाऊंगा, जो हमारे, आप खुद ही बताईएगा, चलो, देखते है कुदरत करती जगरोशन, मेहनत करती नाम, होंसले जब पत्थर हों, तो क्या करे हार का नाम होंसलों से भरा वो, कर गया वो ऐसे काम, भूड़े बच्चे सब जवा हो जाते, जब सुनते मिलखा सिंग का नाम एक ओर ये जिन्दगी के रंग हैं, खिलते भी जाएंगे, कई बदलते भी जाएंगे हम भी तो उनी में से एक हैं, उतरते भी जाएंगे और गहरे भी हो जाएंगे बस तेरे रंग में रंगना बाकी है अब, फिर गुलाब की तरह खिलते भी जाएंगे और महकते भी जाएंगे प्राइब प्राइब में और महकते भी जाएंगे जाएंगे